So hi guys, how are you all? कैसे हो आप लोग? So now I have got some technical glitch. Due to that, I am not visible to you, but I hope my voice will be there. You guys are able to like listen to me. Am I audible? चलो तो एट फर्स्ट आई हैव दिस अनाउंसमेंट फॉर यू गाइस दैट ऑन 20th of April वी आर स्टार्टिंग अ न्यू बैच. द नेम ऑफ द बैच इज इग्नाइट गेट एंड ईएसई 2021 एज यू कैन सी हियर फॉर मैकेनिकल इंजीनियरिंग. इन दिस बैच प्रवीण कुलकर्णी सर डायरेक्टर एट कामे 20+ years ऑफ एक्सपीरियंस एक्स मेडिसिन फैकल्टी having ESE rank of 14th, he cleared ESE twice. He also served as an officer. Then we have Jitendra Singh Gill, sir is ex-MADG faculty. Hi RG. And he was a Bach scientist. He taught in MADG for kind of several years. He is having a teaching experience of 7+ years. Rajeev Singh, I have been teaching in ESE Academy for past 10+ years. Ajit Gupta sir is teaching for 5+ years. He got a rank of 5 in UPSC Engineering Service Examination. And then there will be Saurabh Pandey, ex-MADG faculty for General Studies. And then in that batch for Mechatronics, Sagar Sharma will be there. And then Varun Singh will be there for subjects like Renewable Energy Resources. In this subject, sorry, in this batch, the technical subjects will be taught for 1050 hours, only technical subjects, plus there will be general studies, right? So my dear friends, in this batch that will be launched on 20th of the April, those who are in final year, I suggest to them to take 1 year subscription. So 1 year subscription fee is 25,000 rupees, but if you use the code RK007, you'll get 10% discount. This fee will reduce and will become 22,500 rupees. Moreover, if you want to take a 2 year subscription, suppose if you are in your third year or second year, then the fees is very less. It is only 30,000 rupees. Further, if you use this code RK007, you will get furthermore 10% discount. And the fees will become 27,000 rupees. Yes. So my dear, let's start this session. Good evening to all of you. In this session, let's do few questions based on drilling and then milling and then grinding. Okay. Hi RG, hi Fidel. By the way, what's your name, Fidel Castro? So the helical flute in a twist drill provides the necessary. What does it provide? You see, as you look at the drill bit now, Vivek, कौन से कॉलेज से हो, कौन से ईयर में हो, कुछ बताओ अपने बारे में यार. हम लोग इतने दिनों से मिल रहे हैं, but मैं आपको अच्छे तरीके से नहीं जान रहा हूँ कि आप कौन हैं, कहाँ हैं, कैसे हैं. देखो कितना शानदार ड्रिल बिट, वाह, दिस इज योर ड्रिल बिट, राइट.
So this is what you can see over here. These flutes are there, huh? Like, and as you will start to do machining, so machining jab karoge, to suppose there it is your workpiece, like this. ये आपका ऐसा वर्क पीस होगा यहाँ. NIFFT Ranchi 2011. My God, what is that NIFFT? ये वर्क पीस है. ड्रिल ऐसा रोटेट करेगा तो जो चिप यहाँ प्रोड्यूस होगा, दैट चिप विल पास ओवर हियर एंड देन थ्रू दीज फ्लूट्स. इन फ्लूट्स के थ्रू हो करके ऐसे यहाँ से जाएगा और फिर ऐसे यहाँ से निकल के ऐसा बाहर ऊपर की तरफ आएगा. राइट, इट विल गो इन टुवर्ड्स दैट साइड ऐसे. सो माय डियर, एज इट हैपेंस then, okay, National Institute of Foundry and Forge Technology, very nice, awesome, awesome, awesome. So my dear, here let me show you another view. आपको मैं एक दूसरा व्यू दिखाता हूँ इस ड्रिल बिट का. ये ऐसा होगा, राइट? सो दिस इज द फ्लूट और ड्रिल एक्सिस और फ्लूट के बीच जो मैक्सिमम एंगल बनता है ना, वो कहलाता है रेक एंगल. द मैक्सिमम एंगल दैट विल बी मेड बिटवीन द एक्सिस ऑफ द ड्रिल एंड द फ्लूट विल बी द रेक एंगल. सो दैट हेलिकल फ्लूट, व्हाट इट डज, इट गिव्स यू द rake angle undoubtedly, and it also gives you the space for the chip to come out during drilling. So you will have this answer 2 and 3 correct. Samajh mein aaya? Chalo. Now my dear, they are saying the rake angle in a drill. What happens with the rake angle with the drill? You see, as I have already told you, if suppose this is your drill bit, ये अगर आपका drill bit है, this is the axis of the drill, my dear, तो क्या होगा? This is the flute, right? So this angle is there, na? It varies. From the center, it will start from minimum and then towards the periphery, here it will become maximum. Yes, so it actually increases from the center towards the periphery because this helix is there. This is the helix, not a surface at the same inclination towards this side. This angle increases at the periphery, at the cylindrical periphery, it will become maximum, right? Chalo. So the rake angle in a twist drill varies from minimum near the dead center to a maximum value at the periphery. A will be the correct answer. Whatever we did in the last question, the same question is here. A drill for drilling deep holes in aluminium. You see, aluminium is a soft material. It will produce continuous chip, right? My dear, for drilling such material, if the continuous chip is forming, and I had shown you the flute over here, helix over here, yes, yes dear. So the helix should be large so as to accompany, मतलब वो बहुत, वो जो continuous chip बन रहा है उसको अच्छे से flow होने दे, उसके लिए वो ज़्यादा होना होगा, तो yes, helix angle should be high. चलो इसका आंसर बताइए फटाफट इस क्वेश्चन को. कह रहा है इन सिंगल पास ड्रिलिंग ऑपरेशन ए थ्रू होल ऑफ 15
mm diameter. Diameter diya hua hai 15 mm. Is to be drilled in a steel plate of 50 mm thickness. Drill spindle speed jo hai wo bhi diya hua hai 500 rpm. Feed is 0.2 millimeter per revolution. Thereafter, my dear, spindle speed bhi de rakha hai inhone 500 rpm. Feed is 0.2 mm. Okay, acha, spindle speed to maine dobara likhi diya. Chalo, koi nahi. Point angle de rakha hai inhone 2 beta point angle 118 degree. 2 mm clearance at approach and exit. Matlab, approach aur exit dono pe jo clearance hai, wo 2 mm ka hai. To dekho, kya raha hai total drilling time kitna hoga? Total drilling time kya hoga? Total thickness of the workpiece plus approach plus over travel plus cone height, jo ki aap compulsory approach bhi kehte ho, divide by FN. Now I will be thinking, what is cone height? My dear, suppose this is a drill bit. This height is what we call as cone height over here or compulsory approach. So agar ye angle dekho to ye point angle kehlata hai, to this will be half point angle beta. So simple calculation is there, LC will be equal to, dekho ye to d by 2 hoga, to LC will be d by 2 tan beta. Now you can put all these values over here. Thickness of the workpiece is 50 plus approach and over travel both are 2 mm, so 2 plus 2 plus, if you talk about this cone height, my dear, then this cone height will be equal to, you see, d upon 2 tan beta. How much is total diameter? 15 upon 2 tan beta. Beta is what? Half point angle. 2 beta is 180, 118, so it will be 59. Sunil Sahu, sir, mera GATE 2020 marks 38 hai. Kya mera koi bhi NIT mein chance hai? I belong to mechanical branch. Yes, Sunil, chances hai. Aap CCMT ko apply karke aur spot admission ke liye dekhte rahiye. Jahan bhi spot round mein aapko mile, wahan le lijiye admission. Divided by, feed is given 0.2 into speed is given RPM 500. So as you calculate this, I hope you'll get the answer as A. But you must calculate and check. Whatever will you be getting, undoubtedly that will be in minute. You multiply it by 60 and get the answer. Okay, I hope it will be A, 35.1 second. Chalo. इस क्वेश्चन का आंसर बताओ तो यार फटाफट. हाँ फिल 35.1 आया ना. यस यस, आई वाज आल्सो होपिंग दैट आंसर वही होगा 35.1. ग्रेट. हिंदी में पढ़ाइए सर. ठीक है, एकदम हिंदी में पढ़ाऊंगा, टेंशन मत लो. ऑल इन वन थोड़ा अपने बारे में भी जानकारी दीजिए. कह रहा है कि वो कौन सा प्रोसेस है जिसमें कि मेटल मिलिंग कटर से रिमूव करवाया जाता है और वो मिलिंग कटर रोटेट करता है अगेंस्ट द डायरेक्शन ऑफ ट्रैवल ऑफ द वर्क पीस. तो देखिए यहाँ क्या होता है. यहाँ पर ऐसा होता है, मान लीजिए कि आपका एक मिलिंग कटर है. इस मिलिंग कटर में ऐसे क्या होंगे, कटिंग टीथ होंगे, है ना. और देखिए आपका ये वर्क पीस है, ये रहा यहां,
ऐसा मान लीजिए कि आपके पास ये वर्क पीस है, तो यहां क्या कर रहा है कि वर्क पीस, ये मिलिंग कटर तो ऐसे घूम रहा है लेकिन इसको रोटेट किया जा रहा है अगेंस्ट द डायरेक्शन ऑफ ट्रेवल ऑफ वर्क पीस, मतलब वर्क पीस का रोटेशन इस डायरेक्शन में है, है ना? यस, सो दिस विल रोटेट इन दिस वे, और इस तरह से मशीनिंग करेगा ये. सो इन दैट वे इफ द मशीनिंग इज हैपनिंग, इसको हम लोग कहते हैं अप मिलिंग, और इसी को हम लोग कहते हैं कन्वेंशनल मिलिंग भी, ठीक है? और यही उल्टा होता, दोनों सेम डायरेक्शन में घूम रहे होते. जैसे कि अगर आपका मान लो कि ये है आपका मिलिंग कटर यहां पे, और मिलिंग कटर का ये कटिंग एजेस हैं, अगर इस तरह से यहां पे और मान लो कि वर्कपीस ये इस तरफ से आता है और यू मशीनिंग अगर हो रही इधर, है ना, और ये इधर घूम रहा है और ये भी इधर फीड किया जा रहा है, तो दोनों का सेम डायरेक्शन का मूवमेंट, तो ये डाउन मिलिंग बोलेंगे इसको, ठीक है? चलिए, वेरी नाइस, ऑसम. इस क्वेश्चन का आंसर बताइए. श्रीनिजा रोंगाली, आर यू एबल टू अंडरस्टैंड हिंदी? ओह बढ़िया है. तब चलिए, दो इंडेक्सिंग प्लेट दिए गए हैं, स्पर गियर बनाना है, 28 टीथ काटने हैं. कहता है कि कौन सा कॉम्बिनेशन सही रहेगा. देखो, ये सिंपल इंडेक्सिंग करोगे तो बनेगा. सिंपल इंडेक्सिंग में जो रिक्वायर्ड इंडेक्सिंग क्रैंक मूवमेंट होता है वो फाइंड करते हो आप एक फॉर्मूले से, 40/N. दैट मीन्स हियर N इज व्हाट, दिस 28 टीथ इज व्हाट, यू नो वी हैव टू कट, दैट इज N. सो दैट विल बी इक्वल टू 40/28, ठीक है? That means it will be equal to 4 7 and 4 10 10/7. What you got? ICM to be equal to 10/7. Now, what to do? You have to simplify it. If you simplify, you will get one integer 3/7. That means your crank that is there, there will be a crank, my dear, like this. There will be this indexing plate, and here there will be a crank. This crank has to be rotated, this, and that rotation has to be like this, one full rotation and 3/7 of a whole revolution. So making one revolution of the crank is not a bigger task in that machine. This is the machine for indexing over here. Here also there will be this, this side there will be workpiece, this side, this will be the main spindle, and as you rotate the crank, the workpiece will rotate here. Okay, here this is the worm and worm wheel combination. So rotating the crank by 1 is not a problem, rotating the crank by 3/7 is a problem. So to overcome that, isko overcome karne ke liye kya karte hain, 3/7 se jo kaise rotate karwayenge, iske liye kya karo, upar aur niche kisi ek aise number se multiply karo ki niche jo denominator hai na, wo in dono plate mein se available kisi bhi plate pe available number of holes ke barabar ho jaye. अब साथ में कुछ भी मल्टीप्लाई करोगे तो 15, 16, 17, 18, 19, 20 के बराबर नहीं होगा. लेकिन हाँ, आप देखो ना, प्लेट टू पे अगर साथ में 3 से मल्टीप्लाई कर देते हो 21 के बराबर हो जाएगा. ऊपर भी 3 से मल्टीप्लाई करो, ये 9/21 आया. तो ये जो इसका न्यूमरेटर है और ये डिनोमिनेटर है, न्यूमरेटर मतलब ये अंश है, ये हर है, तो ये जो न्यूमरेटर है इट स्टैंड्स फॉर नंबर ऑफ स्पेसेस टू बी मूव्ड बाय द क्रैंक. सो 9 स्पेसेस इन, और नीचे जो डिनोमिनेटर है वो बताएगा होल सर्किल इन 21 होल सर्किल, करेक्ट? ऑन कौन सा प्लेट? ऑन प्लेट नंबर 2. और एक रिवोल्यूशन तो पूरा पूरा किया ही जाना है, वो तो पहले था ही. तो आंसर हो जाएगा प्लेट
टू, वन रिवोल्यूशन एंड नाइन होल्स इन अ 21 होल सर्किल. ऑसम, आपका सही आंसर है. चलिए नेक्स्ट, फटाफट आंसर करो इसको. देखो ना, यहाँ क्या करना है, 34 टीथ कट करना है. सिमिलर टू लास्ट क्वेश्चन, ICM विल बी इक्वल टू 40 अपॉन n, मीन्स 40 अपॉन 34, दैट मीन्स व्हाट, दिस विल बी इक्वल टू 20 अपॉन 17, राइट. सो दैट विल बी वन इंटीजर 3 अपॉन 17. तो वन फुल रेवोल्यूशन नो प्रॉब्लम, दिस इज द प्रॉब्लम 3 अपॉन 17. बट यू सी 17 होल सर्किल इज ऑलरेडी प्रेजेंट हियर, है ना. सो इन दैट व्हाट विल हैव टू बी डन, वन होल रिवोल्यूशन एंड थ्री स्पेसेस, थ्री होल्स आउट ऑफ हाउ मेनी होल्स, 17 होल सर्कल. इफ यू डू यू विल हैव द रिक्वायर्ड, ठीक है. चलो तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे. The question is, a standard dividing head is equipped with the following indexing plate for obtaining 24 divisions. N is 24. So ICM will be now 40 upon 24. So that will be equal to 5 upon 3 if you simplify it. Hana? So that way it will become 1 integer 2 upon 3. Means one whole revolution plus 2/3 of a revolution. So how to get that? You simplify. How to simplify this fraction part of the revolution? कैसे इस fraction part of revolution को simplify करोगे? ऊपर और नीचे कुछ ऐसे multiply करो कि नीचे denominator में जो निकल के आए वो इनमें से available किन्हीं भी holes के number के बराबर हो जाएं. ठीक है? So three plates are there. What plates can you use? They are asking that. My dear, if you multiply something in 3, that means if you multiply 4, you will get 12, means plate 1 can be used. If you multiply 7 in the denominator, you will get 21, means plate 2 can be used. And if you multiply 13 here, you will get 39 also. So all the 3 plates are capable of producing this indexing. Right, my dear? So answer will be D. Very nice. Awesome. Great. चलिए तो इस क्वेश्चन को बताइए फटाफट. देखिए यहां कह रहा है लेंथ ऑफ वर्कपीस, कटर डायमीटर, नंबर ऑफ टीथ, कटर स्पीड, फीड, डेप्थ ऑफ कट, टोटल क्लियरेंस, मीन अनडिफॉर्म्ड चिप थिकनेस दे आर आस्किंग, मीन्स एवरेज चिप थिकनेस दे आर आस्किंग यू. माई डियर फ्रेंड्स, देखो होता क्या है, जब आप मिलिंग करते हो तो ड्यूरिंग द मिलिंग प्रोसेस, ड्यूरिंग द मिलिंग प्रोसेस, दिस विल बी योर मिलिंग कटर लाइक दिस. This is your milling cutter. And these are the, can you please let me know the question? Rongali ji.
देखिए यहाँ क्या होता है ना, चिप थिकनेस जीरो से मैक्सिमम तक वैरी करता है। ये आपका मैक्सिमम चिप थिकनेस है और मिनिमम चिप थिकनेस क्या है, जीरो है। तो आपसे पूछ रहा है एवरेज कितना होगा, तो एवरेज चिप थिकनेस जो होगा वो मैक्सिमम चिप थिकनेस का आधा होगा। और अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो अनअकैडमी का, मैं वहाँ पढ़ा चुका हूँ, फिर से पढ़ाने वाला हूँ कि ये टीमैक्स कैलकुलेट कैसे करते हैं, वहाँ पे इसका क्या डेरिवेशन है, कैसे आता है ना। तो वो एक्चुअली जो आता है, अगर नहीं लियो सब्सक्रिप्शन, फटाफट कोड यूज करो RK007 और सब्सक्रिप्शन लो और देखो कैसे होता है। फिलहाल के लिए मैं आपको बताता हूँ, ये होता है एफ अपॉन एन जेड इंटू स्क्वायर रूट ऑफ स्मॉल डी अपॉन कैपिटल डी, जहाँ पे कि ये कैपिटल एफ जो है वो टेबल फीड है, एन जो है वो स्पीड ऑफ रोटेशन ऑफ द मिलिंग कटर है, जेड नंबर ऑफ टीथ है, स्मॉल डी डेप्थ ऑफ कट है और कैपिटल डी डायामीटर है। इन सारे वैल्यूज को यहाँ डाल दीजिए, फीड दे रखा है इन्होंने 200 डिवाइडेड बाई एन की वैल्यू दे रखी है इन्होंने, क्या दे रखी है भाई, आरपीएम 100, नंबर ऑफ टीथ कितने दे रखे हैं इन्होंने 4, इंटू स्क्वायर रूट ऑफ डेप्थ ऑफ कट क्या दे रखा है इन्होंने 2 अपॉन कैपिटल डी। तो कैपिटल डी जब आप डालोगे मतलब कटर का डायमीटर, ये आएगा 100, इसको कैलकुलेट कर लो, ये आंसर आएगा मिलीमीटर में, उसको माइक्रोन में चेंज कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट पार्ट भी इस क्वेश्चन का है कि मशीनिंग टाइम कैसे निकालोगे। देखो मशीनिंग टाइम जो निकालोगे वो एक्चुअली ऐसा होता है मिलिंग में, मशीनिंग टाइम जो होता है वो वर्कपीस का लेंथ प्लस अप्रोच प्लस ओवर ट्रैवल प्लस कंपलसरी अप्रोच डिवाइडेड बाय टेबल फीड एफ, ये होता है। वर्कपीस का तो लेंथ दिया गया है 200 प्लस अप्रोच दिया गया है आपको 5 है, ओवर ट्रैवल भी 5 है लिखा है ना, टोटल क्लियरेंस इंट्री एंड एग्जिट 5 mm, ठीक है, इंट्री पे भी 5 mm, एग्जिट पे भी 5 mm, प्लस कंपलसरी अप्रोच आपको निकालना होगा। यहाँ ये कौन सा केस है, प्लेन मिलिंग का केस है। जब आप सब्सक्रिप्शन लोगे आप देखोगे कि प्लेन मिलिंग के केस में जो कंपलसरी अप्रोच होता है ये बराबर होता है स्क्वेयर रूट ऑफ स्मॉल डी इंटू कैपिटल डी माइनस डी। ये कंपलसरी अप्रोच भी निकाल करके यहाँ डाल देना है, डिवाइड बाई इसके फीट से कर देना है जो कि है 200, आपका आंसर आ जाएगा। ओके चलो, सो लेट्स गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन रिगार्डिंग ग्राइंडिंग। एंड रोंगाली जी भी पूछ रहे थे, टेल अबाउट ग्राइंडिंग व्हील स्पेसिफिकेशन व्हिच वाज आस्क्ड इन गेट 2020। फॉर नाउ सीक्वेंस ऑफ मार्किंग दिस ऑन अ ग्राइंडिंग व्हील क्या रिप्रेजेंट करता है ना। देखो इसका एक ट्रिक है, याद रखना, हिंदी में याद रखना है तो भी ट्रिक है, हिंदी में ट्रिक है, अब की गेट हमारा सबसे बढ़िया है ना। ए से क्या होता है, एब्रेसिव, जी से ग्रेन साइज, एच से हार्डनेस, एस से स्ट्रक्चर और बी से होता है बॉन्ड। और हार्डनेस जो है उसी को हम ग्रेड भी कहते हैं, ठीक है, और एस फॉर क्या है स्ट्रक्चर, बी फॉर क्या है बॉन्ड। तो ये हो गया आपका आंसर बी, एब्रेसिव टाइप, ग्रेन साइज, बेस ऑफ ब्रास ब्रैकेट नीड्स टू बी रफ ग्राइंडेड। सो इफ यू हैव टू डू रफ ग्राइंडिंग माय डियर, ग्रेन साइज शुड बी लार्ज। ओके नाउ वी हैव टू टाइप्स ऑफ एब्रेसिव हियर एज यू आर सेइंग, C30 एंड A50, C90, A30। अनडाउटेडली यू नो इफ यू आर गोइंग टू मशीन ब्रास, दिस इज अ हार्ड मटेरियल,
if you are using aluminium oxide as your abrasive, my dear, so you can use this abrasive to grind relatively soft materials like steel ho gaya, hai na? But if you have materials like relatively harder, like stainless steel hai aapke paas, ya brass hai, ya bronze hai, to uske liye aluminium oxide will not be suitable abrasive ke roop mein, uske liye silicon carbide jyada suitable hoga. Carbide abrasive ko denote hum karte hain C se. तो ए वाला ऑप्शन तो आपका पहले ही खत्म हो जाएगा, बी और डी सुटेबल नहीं होंगे. अब है आपके पास रफ ग्राइंडिंग, तो रफ ग्राइंडिंग में एक सी 30 है और सी 90 है. 30 और 90 यहाँ क्या बता रहा है, ये ग्रिट का नंबर है, और ये जो ग्रिट नंबर होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है ग्रेन के साइज के. समझ रहे हैं रोंगाली जी, ग्रिट नंबर जो होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है ग्रेन के साइज से. मतलब यहाँ ग्रिट नंबर छोटा है मतलब ग्रेन का साइज बड़ा है. समझ में आया, तो इसीलिए उसका आंसर हो जाएगा ए. चलिए आगे बढ़े. टूल लाइफ इन द केस ऑफ ए ग्राइंडिंग व्हील इज द टाइम बिटवीन, इसका क्या आंसर कहेंगे. बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये. आज अनफॉर्चुनेटली कुछ टेक्निकल ग्लिच आ गया, इसलिए मैं आपको दिख नहीं रहा हूं. जिस विंडो में मैं दिखता था वो किसी टेक्निकल ग्लिच की वजह से. यस वेरी नाइस ऑसम. इस बार कितने मार्क्स आए हैं आपके रोंगाली जी, और बाकी लोग कहाँ हैं भाई. आंसर जब देख रहा हूँ तो केवल श्रीनिजा रोंगाली है, फिडेल कास्ट्रो, कन्हैया मिश्रा, कन्हैया जी ये नहीं आंसर है. ये तो भैया सक्सेसिव रीग्राइंड हम करते ही नहीं है, ग्राइंडिंग व्हील की ही रीग्राइंडिंग करोगे. मतलब कोई बात नहीं श्रीनिजा जी, कस के मेहनत कीजिए, खूब बढ़िया तरीके से मेहनत कीजिए, बिल्कुल रिजल्ट आएगा. अगली बार अच्छे से रिजल्ट लाइए. अनडाउटेडली अगर अच्छे से पढ़ना चाहते हैं लेट मत कीजिए, अनअकैडमी की फीस बहुत ही कम है, 25,000 रुपये है मात्र, वो भी एक साल के लिए. 10% का फर्दर डिस्काउंट मिल जाएगा. RK007 कोड यूज कीजिए, और बहुत ही खतरनाक तरीके से वहाँ पढ़ाया गया है. आप जरा बताइए, ये फिगर तो खूब देखते होंगे, ये डायग्राम मेटल कटिंग में है ना, ये कहाँ से आता है, ये पूरे इंडिया में किसी ने नहीं बताया होगा. बट हाँ अगर जानना है तो मेरी क्लास में आइए, सब्सक्रिप्शन लीजिए. आप क्या कहते हैं ये एंगल कौन सा एंगल है यहाँ पे, जरा बताइए तो. देख लो भाई, जिसने जिसने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है सब लोग ये सब्सक्रिप्शन फटाफट लो, कोड यूज करो, ये टाइम है, टाइम अब वेस्ट मत करो. जरा ये बताइए रोंगाली जी, ये कौन सा एंगल है. तो अगले क्वेश्चन पे जाएंगे. एनीवन हियर, माय गॉड सबके आंसर गलत है. फिडल कह रहा है रेक एंगल, कौन सा रेक एंगल है. रेक एंगल बहुत तरह के होते हैं, बैक रेक एंगल होता है, नॉर्मल रेक एंगल होता है, साइड रेक एंगल होता है, ऑर्थोन रेक एंगल होता है, इफेक्टिव रेक एंगल होता है, वेलोसिटी रेक एंगल होता है, इंक्लिनेशन एंगल होता है. ये कौन सा रेक एंगल है तो कोई सा रेक एंगल भी, बट ये सारे रेक एंगल्स ही हैं. ये जानना है, समझना है भाई. टर्निंग तो करते हो तो ऐसे करते हो, ये वर्कपीस रहता है, ये यहाँ कटिंग एज रहता है मतलब टूल रहता है, और इससे मशीनिंग करते हो, और जब डेरिवेशन करने जाते हो तो ये वाला डायग्राम उठा के ले आते हो. पूरे इंडिया में कोई नहीं बता रहा है आजकल ये कैसे आता है, क्योंकि पता ही नहीं है. जानना अगर है सब्सक्रिप्शन लीजिए और समझिए प्यार से इन चीज़ों को, समझे. और फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, पूरे इंडिया में लोग गलत पढ़ाते हैं, मैक्सिमम लोग 99% वो कहते हैं बैक रेक एंगल, जो गलत है. टर्निंग में ये हमेशा यहाँ ऑर्थोगोनल रेक एंगल होता है इस डायग्राम में.
ठीक है, और ऑल इन वन कह रहा है 45 डिग्री, तुम तो कुछ भी कह दे रहे हो यार ऑल इन वन। यू आर फ्रॉम भुवनेश्वर राइट ऑल इन वन? ओ माय गॉड, एंड ऑफ स्लाइड्स को कैसे हो गया? जस्ट ए मिनट, जस्ट ए मिनट डियर, स्लाइड शो फ्रॉम बिगिनिंग। ओके, चलो इतने क्वेश्चंस तो किए आज हमने, और आप लोग का कोई डाउट है तो पूछिए। वैसे एक इन्फॉर्मेशन मेरे पास है आप लोगों के लिए, वो इन्फॉर्मेशन एक्चुअली ये है। हाँ मेरे पता है यू आर फ्रॉम ओडिशा, हाँ हाँ ऑल इन वन, तुमने नाम छुपाने की कोशिश की बट मैं तो जान गया आपका नाम। चलिए ये एक बैच स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग 20th of April से, समझे, न्यू फ्रेश बैच इज बीइंग स्टार्टेड फ्रॉम 20th of April। यस, एंड देर आर सेवरल बेनिफिट्स हियर यार। 20th of April से जो बैच स्टार्ट हो रहा है इग्नाइट गेट ESE नाम से है, गेट प्लस ESE दोनों के लिए कम्बाइंड बैच है। इस बैच में कुलकर्णी सर ये रहें, गिल सर यहाँ रहें, राजीव सिंह सर यहाँ रहें, अजित गुप्ता सर यहाँ रहें। ही इज IAS 5th रैंकर, ही इज एक्स मेडिजी फैकल्टी, एक्स बाग साइंटिस्ट, हियर इट इज प्रवीण कुलकर्णी सर, पीपल से हिम गॉट ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग, है ना, 20+ ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस हैं, है ना, मेडिजी में ही पहले पढ़ाते थे ये, और ये मैं रहा, मैं भी भाई 10 साल से पढ़ा ही रहा हूँ एस में, मुझे सारे लोग अच्छे से जानते थे। एस इंजीनियरिंग अकेडमी में पढ़ा कर रहा था मैं, इतने दिनों से अवन अकेडमी पर पढ़ा रहा हूँ। तो इसमें जो टेक्निकल सब्जेक्ट पढ़ाए जा रहे हैं वो आपको लगभग 1050 घंटे में, उसके अपार्ट फ्रॉम दैट GS पढ़ाने के लिए सौरभ पांडे सर हैं, वो भी एक्स मेडिजी फैकल्टी, तो बहुत ही खतरनाक तरीके से यहाँ पढ़ाया जाना है। वेयर इन एस त्रिनिजा रोंगाली, डिड आई टीच यू, क्या मैंने आपको पढ़ाया? एंड इफ यू वॉन्ट टू सी माई डियर दिस आई विल शो यू टोटल बैच डिटेल, अगर आपको देखना है तो देखिए, मैं आपको बता सकता हूँ, ये रहा टोटल की जानकारी, और आप बताइए जरा कि ये रहा इग्नाइट बैच। ओके, यस, ओ इन वाइजाग यू अटेंडेड माई क्लास एंड देन यू गो वेंट टू, अच्छा यू वेंट फॉर PM बैचेज ना? आई यूज टू टीच ओनली स्पार्क एंड IES बैच, स्पार्क बैच स्पेशल एंड IES बैच, यू सी दिस इज अ कोर्स प्लान। ठीक है, यहाँ पे स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, IC इंजन, पावर प्लांट एंड डिजाइन ऑफ मशीन, ये प्रवीण कुलकर्णी सर पढ़ाएंगे पूरा पूरा, दिस विल बी टॉट बाई प्रवीण कुलकर्णी सर हियर। एंड 80, 45, 50, 45, दैट आवर्स गोज टू लाइक, ये चारों सब्जेक्ट के लिए लगभग 95, 540, 220 आवर्स हियर डियर, लगभग ये 220 आवर्स यहाँ पढ़ाया जाएगा। देन माई डियर, ये हो गया 220 आवर्स आपके। उसके बाद जो है ये गिल सर पढ़ाएंगे आपको फ्लूड मैकेनिक्स, थर्मोडायनामिक्स, इंडस्ट्रियल, एंड दिस टोटल आवर्स यू एड अप, तो ये लगभग होते हैं 290 आवर्स ये सब्जेक्ट्स के लिए, फ्लूड मैकेनिक्स, थर्मोडायनामिक्स और इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग के लिए। देन माय डियर, मैन्युफैक्चरिंग, इंजीनियरिंग मटेरियल और मेंटेनेंस, ये मैं पढ़ाऊंगा 310 घंटे में पूरा का पूरा, है ना। आदित्य गुप्ता सर जो IAS 5th रैंकर हैं वो 105 घंटे में आपको पढ़ाएंगे थ्योरी ऑफ मशीन और इंजीनियरिंग मैकेनिक्स। वरुण सिंह सर RAC पढ़ाएंगे और रिन्यूएबल रिसोर्स ऑफ एनर्जी पढ़ाएंगे 75 घंटे के आसपास।
मैकेट्रॉनिक्स एंड रोबोटिक्स ये 50 घंटे पढ़ाया जाएगा सागर शर्मा के द्वारा। अगर इसको पूरा ऐडअप करेंगे ना तो ये हो जाता है लगभग 1050 घंटे। ये तो केवल टेक्निकल के लिए, उसके अलावा जीएस के लिए जो आपको टाइम दिया जाएगा वो तो अलग से है। इस कोर्स में फर्दर अगर आप देखिए तो क्या फ़ायदे हैं, आप लाइव पढ़ सकते हैं घर में बैठे बैठे, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा ऑल कोर्स का, टॉप एडुकेटर ऑफ इंडिया एट वन प्लेटफॉर्म, यू कैन सी कुलकर्णी सर, गिल सर, वरुण सिंह, आदित्य गुप्ता, सागर शर्मा एंड हियर आई कम राजीव सिंह, तो अनमैचेबल है टीम, समझे। और अगर आप बात करें सब्सक्रिप्शन की तो 12 महीने की फीस जो है वो मात्र 25,000 है, ओनली 25,000 माई डियर। और अगर आप बात करें तो यहाँ पे अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो यस यू कैन ईजिली टेक द सब्सक्रिप्शन एंड यूज द कोड RK007 इन अक्टूबर, इट विल कम्प्लीट माई डियर। मैंने आपको दिखाया नहीं, मैं रुकिए मैं दिखाता हूँ रोंगाली जी। यस वेयर इज दैट PDF, हियर। चलो ये स्टार्ट होगा बैच 20 अप्रैल को और 30th नवंबर को रोंगाली जी ये बैच ख़त्म हो जाएगा। ओके 30th नवंबर दिस बैच विल कंप्लीट एंड यू विल बी टॉट अप्रोक्सीमेटली 1300 आवर्स इन दैट, 1300 घंटे पढ़ाया जाएगा आपको। एंड आई होप रोंगाली जी यू विल हैव माई नंबर राइट, बिकॉज इफ यू हैव बीन माई स्टूडेंट देन यस। तो RK007 कोड यूज करना मत भूलिए, RK007 कोड यूज करना है, जेम्स बॉन्ड वाला कोड है राइट। एंड देन यस वील एन्जॉय द सेशंस बिकॉज मेनी ऑफ द स्टूडेंट्स आर एन्जॉइंग द सेशंस और बहुत ही अच्छे से। यस इफ यू मीन वाइल गेट एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम माई डियर यू कैन अनडाउटेडली कॉल मी, ओके ऑल ऑफ यू। ठीक है तो चलो हम लोग कल के सेशन में फिर से एक बार मिलते हैं, विल मीट टुमारो सेम टाइम 10 PM। बाय द वे दिस इज द राइट टाइम, ऑल द बेस्ट फैकल्टीज आर हियर, अगेन आई एम टेलिंग यू टेक द सब्सक्रिप्शन, यूज द कोड RK007, गेट 10% डिस्काउंट एंड हैव माय पर्सनल गाइडेंस। ठीक है डियर फ्रेंड्स, तो आई एम स्टॉपिंग द सेशन नाउ, विल मीट टुमारो 10 o'clock. To all of you, good night.